हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। मेनी इन्फॉर्मेटिव आइडिया। सो गाइस, टुडे टॉपिक इज कौन सी वॉशिंग मशीन परफेक्ट है। मैं लेकर आई हूँ आइडिया आपके लिए। डेली क्लोथ धोना हो तो सेमी ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन बेस्ट है। अगर वीकली में अगर आपको वॉशिंग मशीन चलानी हो तो उसके लिए ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन बेस्ट है। ये आप पर डिपेंड करता है कि आप उसको कैसे यूज करें। क्लोथ्स दोनों मशीन में ही परफेक्टली वॉश होते हैं। कोशिश कीजिए कि लिक्विड डिटर्जेंट यूज करें। रंग निकलने वाले कपड़े व्हाइट कपड़ों के साथ ऐड ना करें। शर्ट के बटन लगाकर वॉश करें, नहीं तो वो टूट सकते हैं। सभी क्लोथ्स को जब आप धोते हैं तो एक बार उसको आप देख लीजिए, उसको चेक कर लीजिए अच्छी तरह से और उसके बाद ही उस मशीन में डालिए। ये आइडिया कैसी लगी कमेंट कीजिएगा।